उस बल्लाम बिस्मिल्ल रही तहरीक इस्लामी के कारकनों के हवाले से आज मैं एक बहुत मुख्तर सी बात यहाँ पर करना चाहूंगा ये एक पैराग्राफ है जो डॉक्टर सिद्दीकी साहब की किताब है इक्कीसवीं सदी में इस्लाम मुसलमान और तहरीक इस्लामी उन्होंने उम्मीद जाहिर की थी कि इस तरह इस्लाम की असल हर की रूह बेदार हो जाएगी और करने की बात यह है कि जो नतीजा अलामा इकबाल रमत आ मौलाना मदूदी रहमत आल देखना चाहते हैं वो मुसलमानों के मौजूदा माहौल में कैसे रूनमा हो सकता है हमारे मदरसों और दीनी दरसगाहों में तालीम और तदरीस का अंदाज अब भी ऐसा नहीं है जिससे सवाल करने वाले सवालात के नए जवाब तलाश करने वाले मौजूदा जवाबात पर तनकीदी निगाह डालने वाले और इख्लाफ राय के बावजूद सब्र तहमल के साथ बाहम तबादला ख़्याल करने वाले उल्मा और मफ़िरीन पैदा कर सकें हमारे माहौल पर गैर मामूली एहतियातरा ग़ौर कीजिए इस जुमले के ऊपर हमारे माहौल पर गैर मामूली एहतियात और तहफ़ का दौर दौरा है जिसका एक शाखसाना अदम रवादारी और इख्तलाफ बर्दाश्त न कर सकना है तकलीद का जो मिजाज़ सदियों में बना है इसने हर नई बात को शक की निगाह से देखने का आदि कर दिया है दीन तो दीन दुनिया के मामले में भी लोग अमरीका और जापान की नकल तो इतमान से कर लेते हैं मगर खुद कोई नई राह निकालने की हिम्मत नहीं कर पाते जैसे हमें अपनी अक्ल व खिरत पर भरोसा न रह गया हो कौन कह सकता है कि हम उस उम्मत के अफराद हैं जिसमें तकरीबन 28 साल की उम्र में माज बिन जबल ने इस खुद एतमादी का इजहार किया था रजी अल्लाह अगर आपको याद हो कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु पाकसलम उन्हें यमन भेज रहे थे गवर्नर बनाकर तो आप सल्लल्लाहु आपने पूछा कि तुम लोगों के दरियान फैसला किस तरह से करोगे तो आपने कहा कि मैं कुरान से रुजू करूंगा अगर उसमें जवाब नहीं पाऊंगा तो मैं आपकी सीरत और हदीस से रुजू करूंगा और अगर उसमें भी जवाब नहीं पाया तो कुरान और हदीस की रोशनी में इश्तहाद करूंगा 28 साल की उम्र उस जवानी की उम्र में उस नौजवान ने रजी अल्लाह अन्हो ये तमाम जवाब दिया जिससे आज हमारी तहरीक भी महरूम है और हमारे दीनी मदारिस भी महरूम हैं और हमारी पूरी इस्लामिक स्कॉलरशिप भी किसी हद तक महरूम नज़र आती है तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें सोचने की नई राहें तलाश करने की अता फरमाए हकीकत यह है कि किताब हमें सोचने पर मजबूर करती है कि हम तहरीक के कारकुन की हैसियत से अपने लिए नई राहें तलाश करें नए रास्ते तलाश करें एक फ्रेश ब्रेथ के साथ अपनी तहरीक को आगे बढ़ाने वाले बने और हमारे यहाँ क्रिटिकल थिंकिंग कॉन्स्टेंट रिव्यू ओपननेस फॉर न्यू आइडियाज नए सवाल की तलाश पुराने सवाल के नए जवाब तलाश करने का एक कल्चर ये सारी चीजें हमें तहरीक की आइंदा की प्रोग्रेस के लिए चाहिए इनकी जरूरत है मैं अपनी गुफ्तगु को अमीन अहसन इस्लाई साहब के एक जुमले पर ख़त्म करूंगा अमीन अहसन इस्लाई साहब ने कहा कि सही रुख सिमत करके खड़े रहना इससे बेहतर है कि तुम गलत सिम की तरफ दौड़ो वल्ला इस छोटे से जुमले में बहुत बड़ा पैगाम है हम सब के लिए और उम्मीद भी कि हम अगर सही सिमत में बढ़ रहे हैं बजाहिर दुनियावी बेंच मार्क के हिसाब से हमें शायद कामयाबी ना हो लेकिन अगर हमारी सिमत ठीक है हम उन तमाम चीज़ों की टेक केयर करते हैं जिनकी एक जिंदा तहरीक को ज़रूरत होती है अगर ये सारी चीज़ें हमारी तहरीक में होंगी तो इस तहरीक को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता अल्लाह सब तमारा हामियों नासिर हो अल्लाह इस तहरीक को हमेशा इस दुनिया के लोगों की रहनुमाई के लिए मज़ीद रहमतों और बरकतों से नवाजता रहे अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वरहकू